शायद आपने सुना हो कि छींक रोकने से मौत हो सकती है, लेकिन क्या यह सच है? वेल, छींक में काफी ताकत होती है और उन्हें रोकना उस ऊर्जा को आपके शरीर में रहने के लिए बनाए रखता है। यह छोटी तकनीकी दिक्कतों का कारण बन सकता है, जैसे कि एक फटी हुई कान परद या एक फूटी हुई रक्त संवाहिका, और दावे हैं कि यह 50 फैलियों और यहां तक कि ब्रेन एन्यूरिज्म्स को भी उत्पन्न कर सकता है। लेकिन ये दावे सत्यापित नहीं है, जिसका मतलब है कि उन्हें रोकने से आपकी मौत होने की संभावना नहीं है।